हूँ अपने नए वीडियो के लिए। फेस भी वॉश कर लिया है एंड ट्यूबलाइट भी नहीं लगा लिया ताकि लाइटिंग बराबर से पड़े। तो वेलकम बैक माय फ्रेंड्स टू माय चैनल। आज बहुत ही एक रंगीन प्रोडक्ट मैं आपके लिए लेके आया हूँ। फ्रेंड्स तो जो आज का वीडियो है वो है मैकेनिकल कीबोर्ड के बारे में। मैकेनिकल कीबोर्ड बहुत अच्छे होते हैं, बहुत ही अच्छे मैकेनिक्स होते हैं, उनको सारा काम आता है। एक ऐसा मैकेनिकल कीबोर्ड मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है बट बहुत ही कम रेंज में आता है, विच विल कॉस्ट यू अंडर 2000 रुपीज़। 2000 रुपये के भी अंदर उसका जो कॉस्ट है वो पड़ता है। एंड वो कीबोर्ड है ये वाला। इसके बहुत सारे फीचर्स मैं अभी आपको इसको अनबॉक्स करके और इसके सारे फीचर्स वगैरह बताता हूँ। बैकलाइट्स वगैरह बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग प्रोडक्ट है ये। तो फ्रेंड्स ये है कॉस्मिक बाइट का CBGK12 जो कि एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है एंड 2000 की रेंज के अंदर ये आई गेस सबसे बेस्ट कीबोर्ड है। एंड चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इसके सारे फीचर्स। तो करते हैं इस बॉक्स को अनबॉक्स। तो कुछ इस प्रकार से दिखता है हमारा कीबोर्ड। दिस इज़ द फर्स्ट लुक, ऐसे दिखता है। एंड फील वाइज बहुत ही प्रीमियम लग रहा है। इसकी जो की प्रेसेस है वो बहुत ही ज़्यादा टैक्टिक है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। यू कैन हियर द साउंड, बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम सा एक फील आ रहा है इस कीबोर्ड को देख के। एंड ये जो फिनिश आप देख रहे हैं, दिस इज़ मेटेलिक फिनिश। ये पूरी यहाँ से ये जो मेटल है, दिस इज़ नॉट अ प्लास्टिक, ये एक मेटेलिक फिनिश है जो कि एक इस कीबोर्ड को बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लुक देती है। बात की जाए अगर साइज़ की, तो साइज़ में बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट कीबोर्ड है। ये देख सकते हैं आप, LCD की स्क्रीन के बराबर ही इसकी साइज़ है, ज़्यादा बड़ा नहीं है और बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट है। एंड ये कंप्लीट RGB कीबोर्ड है। चलिए बात करते हैं इस कीबोर्ड के फीचर्स की तरफ। तो सबसे पहले तो ये एक मैकेनिकल कीबोर्ड है एंड ये सच में एक मैकेनिकल कीबोर्ड है, सिर्फ लिखा हुआ ही नहीं था। व्हेन आई कैन फील द कीज़, जो कीज़ है वो ब्लू मैकेनिकल कीज़ है। एंड ये बहुत ही ज़्यादा अपनी प्राइस को जस्टिफाई करता है। लाइक 2000 की प्राइस के अंदर अगर कोई हमें ऐसा कीबोर्ड मिलता है तो विच इज़ आई गेस द बेस्ट डील, वी मस्ट गो फॉर इट। कीबोर्ड के पीछे के साइड हमको एडजस्टेबल ये मिल जाते हैं, जिससे हम उसकी जो हाइट है वो एडजस्ट कर सकते हैं अकॉर्डिंगली, और जैसे हमारी नीड हो उसके अकॉर्डिंगली हम उनको एडजस्ट कर सकते हैं। बात की जाए अगर इसकी बॉडी की, तो हमें एल्युमिनियम बॉडी मिल जाती है। तो एक मेटेलिक बॉडी के साथ जो कीबोर्ड मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होता है। एंड ये प्लास्टिक नहीं है। एंड उसके साथ ही ये जो यहाँ पे ये फिनिश दी गई है, जो बॉर्डर दी गई है, एक शाइनी बॉर्डर विच लुक्स अमेजिंग, एक बहुत ही अच्छी फील देती है। एंड यहाँ पे भी अगर आप देखोगे तो ये शाइनी मेटल एल्युमिनियम यूज़ किया गया है, तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी यूज़ की गई है कीबोर्ड में। तो आई फील ये बहुत ही अच्छा लगा मेरे को। इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो मेरे को बहुत ही अच्छी लगी। आगे बात की जाए तो हमें इस कीबोर्ड में टोटल 104 कीज़ मिल जाती हैं। एंड उसके साथ ही हमें 12 शॉर्टकट्स कीज़ मिल जाती हैं। तो हमें हमारा जो काम है वो आसान बना देती हैं। हमारी जो भी फेवरेट ऐप्स होती है उनको फटाफट से खोलने के लिए जो शॉर्टकट्स है वो यूज़ किए जा सकते हैं। उसके बाद ये कंपनी क्लेम करती है कि हर की जो लाइफ स्पान है वो 50 मिलियन स्ट्रोक्स है, जो आई गेस बहुत ही ज़्यादा है। एंड टच में, फील में देखा जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है ये कीज़। अगर आप इसकी आवाज़ सुन पाओ तो ये जो आवाज़ है वो एक ट्रू मैकेनिकल कीबोर्ड की आवाज़ होती है। इस कीबोर्ड में शॉर्टकट्स के साथ साथ ये जो RGB कीज़ दे रखी है, इन लाइटिंग के भी बहुत सारे अलग अलग इफ़ेक्ट्स है। अगर हम फंक्शन की के साथ इंसर्ट की को दबाते हैं तो इनके अलग अलग लाइटिंग इफ़ेक्ट जो हैं वो हम ऑन कर सकते हैं। जैसे ये वाला जो इफ़ेक्ट है उसमें जो भी की हम प्रेस करते हैं उसी पर्टिकुलर की के ऊपर
लाइट जलती है। अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो मुझे फंक्शन की के साथ इंसर्ट दबाना है एंड इसके बाद ये जो आप देख सकते हो इफेक्ट चेंज हो गया है। इसमें जो लाइट्स है वो अपने एक दूसरे के अक्रॉस चलती हैं एंड ऐसे ही करके हम इन 10 अलग अलग टाइप के इफ़ेक्ट्स में स्विच कर सकते हैं लाइट इफ़ेक्ट्स को। ये देख सकते हैं आप अलग अलग टाइप के लाइट इफ़ेक्ट्स हैं। ये वाला जो इफेक्ट है वो मेरा फेवरेट है। जब भी हम कोई की दबाते हैं तो उसके दोनों साइड से वेव्स निकलती है लाइट्स की। तो ऐसे करके 10 डिफरेंट टाइप के अलग अलग लाइट इफेक्ट्स इस कीबोर्ड में दे रखे हैं। तो बहुत ही मज़ेदार बना देते हैं इस कीबोर्ड को यूज़ करने में। एंड नाइट के टाइम या फिर आप जब कोई काम कर रहे हो, एडिटिंग का काम कर रहे हो या फिर गेमिंग का काम कर रहे हो तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है आपको इस कीबोर्ड यूज़ करने में। ये कीबोर्ड ख़ास तौर पर गेमर्स को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। लाइक इसमें गेमिंग के लिए लाइटिंग फीचर्स दे रखे हैं। अगर मैं फंक्शन की के साथ 1 नंबर की दबाता हूँ तो सिर्फ ये जो गेमिंग के जो बटन्स है एंड ये एरो कीज़ सिर्फ इनकी लाइट जलती हैं। इनके साथ ही हम इसको चेंज कर सकते हैं। फंक्शन कीज़ के साथ नंबर 2 दबाते हैं तो ये वाले लाइट्स एंड इसके साथ ही आप देख सकते हो डिफरेंट टाइप के लाइट इफ़ेक्ट्स इसमें ऑलरेडी दे रखे हैं। तो गेमर्स को ध्यान में रखते हुए इस कीबोर्ड को बनाया गया है। इसी के साथ इसमें आपको 1.8 मीटर की USB केबल मिल जाती है विच इज़ लॉन्ग इनफ। परफॉर्मेंस की बात करूँ तो मुझे इसके जो कीज़ है वो बहुत ही ज़्यादा पसंद आए हैं। लाइक की प्रेस करने पे जो साउंड आता है वो बहुत ही ज़्यादा सेटिस्फाइंग है एंड बहुत ही ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म कर रहा है। इसकी जो लाइटिंग है वो बेहतरीन दिख रही है नाइट में भी काम करने के लिए। और जो मेटालिक बॉडी है वो तो लाइक आइस ऑन द केक है। तो ये मेरे को सबसे अच्छा लगा जो मेटालिक एल्यूमिनियम बॉडी मिली है हमें इसको हमें इस कीबोर्ड में बेस्ट डील है। एंड बात की जाए अगर कि 2000 के अंदर अगर आपको मैकेनिकल कीबोर्ड चाहिए वो भी गेमिंग कीबोर्ड जिसमें RGBs हो और ऐसे टाइप की कीज़ हो तो इसमें इससे ज़्यादा आपको और क्या चाहिए। तो ओवरऑल ये कीबोर्ड जो है वो मुझे बहुत पसंद आया है। और अगर आप कोई कीबोर्ड लेने की सोच रहे हैं एंड अगर आपका बजट है 2000 तो आप बिल्कुल ये कीबोर्ड लीजिएगा। इसका जो बाइंग लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो बिल्कुल ही आप ये कीबोर्ड लीजिएगा, मेरे को बहुत पसंद आया है। एंड अगर आपको भी ये कीबोर्ड पसंद आया हो या फिर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, उसके बिना जाइएगा नहीं, नहीं तो ये कीबोर्ड आपको रात को सपनों में आगे डराएगा। बाय बाय एंड हैव अ नाइस डे। थैंक यू एवरीवन फॉर बीइंग नाइस टू मी। थैंक यू।